खाना पीना वो समय बहुत तकलीफ है। काम में नहीं लगेगा तो कहाँ से होगा बेटा, ये काम लगा तब ना खाना पीने की सब चीज़ कुछ की बहुत दिक्कत है। नहीं पन्नी है न कुछ का रहने की व्यवस्था है, व्यवस्था करिए। कोई व्यवस्था है? कोई कुछ व्यवस्था नहीं है। सरकार की तरफ से अभी तक कुछ नहीं दिया? कुछ नहीं आया है। आप लोग के मुखिया जी कोई आए हैं? नहीं, कोई नहीं आया है। मुखिया नहीं, कोई नहीं खुजार करता है, नहीं कोई नहीं आता। तो आप लोग अभी क्या बांध पे ही रहेंगे? हाँ, बांधे पर रहता है, ऐसा ही बोरा और किसी से मांग के ओर कर रहता है। सरकारी अधिकारी की तरफ से कुछ दिया गया है या नहीं? अभी तक तो कुछ देखने आए भी नहीं किया, और सहयोग क्या देंगे वो लोग? स्थानीय जनप्रतिनिधि वगैरह कोई नहीं है।